क्या आपको भी खर्राटे की समस्या है और खुद के खर्राटे से ही आप डर जाते हो? एक बार ये ड्रिंक ट्राई करके देखो। इस ड्रिंक को बनाने के लिए आपको लेना है 1 कप दूध, 1 चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच पिसा हुआ अदरक, थोड़ा सा दालचीनी पाउडर और उतनी ही मात्रा में पिसा हुआ काली मिर्च। इन सबको अच्छे से मिक्स करके 10 मिनट तक धीमी आंच पर इनको पकाना है। फिर इसको छान लेना है और रात को सोने से पहले इस ड्रिंक को पीना है। केवल 10 दिन लगातार ऐसा करने से आपके खर्राटे की समस्या खत्म हो जाएगी। वीडियो अपने खर्राटे वाले दोस्तों को शेयर करो और हमें फॉलो करो।